नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रबल अग्रवाल राधा कृष्ण होम्यो क्लिनिक रामपुर से। आज मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि आजकल का वेदर चल रहा है, इस वेदर में काफ़ी अच्छा काम करती है। फॉगी और स्मॉगी वेदर के अंदर अगर आप सांस लेते हैं, तो ठंडी हवा जब आपकी नाक से आपके गले तक पहुँचती है, तो उस जगह गले में यहाँ पे आपको इरिटेशन होने लगती है, आपको गले में खिचखिच हो जाती है, तो उसकी वजह से आपको वो सूखी खांसी होने लगती है। इसके अंदर ये हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है, जिसका नाम है मैंथा पिपरेटा। ये हमारी पुदीने से बनती है। खाना कैसे है, आपने इसको मैंथा पिपरेटा 30 की 2-2 बूंदें सुबह शाम कम से कम 1 हफ्ते तक अगर आप लेंगे, तो आपको अपनी परेशानी में काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। 1 हफ्ते से ज़्यादा इस मेडिसिन को ना लें। धन्यवाद।